اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مغفرتہ ودخل الجنہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما اللهم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا اللهم علمنی الکتاب والحساب اللهم ذکرنی منہما نسیت وعلمنی منہما جہلت اللهم خذ بیدک. میرے بچوں آج ہمارا چیپٹر نمبر 3 سیکنڈ ایئر میتھمیٹکس اور اس کا لیکچر نمبر آج ہم مان لیں گے. اب اس چیپٹر میں آج ہم لوگ کیا کریں گے یہ آپ کے سامنے ہے. وین دا ڈیرائیوڈ فنکشن. اب ڈیرائیوڈ فنکشن کیا ہوتا ہے؟ ایسا فنکشن جس کا ڈیریویٹیو یاد رکھنا ہے. مطلب ایک فنکشن کا ڈیریویٹیو کیلکولیٹ کرنے کے بعد جو فنکشن آپ کو ملتا ہے دیٹ از کالڈ دا ڈیرائیوڈ فنکشن. مثال کے طور پر ہمارے پاس ایک فنکشن ہے فنکشن ایف آف ایکس از ایکول ٹو ایکس کا کیو. ٹھیک ہے, میں اس کا ڈیریویٹیو نکالتا ہوں تو وہ کیا آئے گا؟ تو یہ ڈیرائیوڈ فنکشن ہے اس فنکشن کا, سمجھ آئے؟ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ وین دا ڈیرائیوڈ فنکشن آف اے فنکشن از ناؤن, جب ہمیں کسی فنکشن کا ڈیریویٹیو پتا ہو تو دین دا ایم ٹو فائنڈ دا فنکشن اٹ سیلف. فنکشن گیون تھا, ہم نے ڈیریویٹیو نکال لیا. اب اگر ہمیں ڈیریویٹیو آف فنکشن گیون ہو تو واپس فنکشن نکالنا ہم نے. کیا نکالنا؟ فنکشن. دا ایم ٹو فائنڈ دا فنکشن اٹ سیلف کین بی اچیوڈ, ہم اسے حاصل کر سکتے ہیں. دا ٹیکنیک اور میتھڈ ٹو فائنڈ سچ اے فنکشن ہوز ڈیریویٹیو از گیون involves the inverse process of differentiation called anti-derivation or integration. تو انٹیگریشن کیا ہے؟ آپ کو فنکشنس کے کیا دیے گئے ہوں گے؟ ڈیریویٹیو دیے گئے ہوں گے. آپ سے پوچھا یہ جائے گا بتاؤ وہ فنکشنس کون سے تھے. یہ آپ کے جو سیکنڈ چیپٹر ہے اس کا ریورس ہوگا سارا کا سارا. تو وی یوز ڈیفرنشلس آف ویریبلس وائل اپلائنگ میتھڈ آف سبسٹیٹیوشن ان انٹیگریشن پروسیس. تو ہم ڈیفرنشلس یوز کرتے ہیں. ڈیفرنشلس کیا ہوتے ہیں ابھی بات کریں گے ہم ان کے بارے میں. تو ویریبلس کا ڈیفرنشیل یوز کرتے ہیں وائل اپلائنگ دا میتھڈ آف سبسٹیٹیوشن. یہ ایک طریقہ ایک آ رہا ہے انٹیگریشن کا, ٹھیک ہے, جہاں ہم سبسٹیٹیوٹ کرتے ہیں کسی بھی انٹیگرینڈ کو کسی سوٹیبل ویریبل کے ساتھ, اور ہم لوگ وہاں سے اپنے جو انٹیگریشن ہے اسے آسانی سے ایزیلی انٹیگریشن کو کرنے کے لیے ہم لوگ سبسٹیٹیوشن جو ہے وہ کرتے ہیں فار اسپیسیفک ایکسپریشن اسپیسیفک ویریبلس کو. بیفور دا فردر اسٹڈی آف اینٹی ڈیریویشن وی فرسٹ ڈسکس دا ڈیفرنشیل آف ویریبلس. تو پہلے ہم ڈیفرنشیل آف ویریبلس کو ڈسکس کریں گے. یہ ایکسپریشن کیا آپ کو نہیں آتی؟ پتا ہے اس کا ڈیلٹا وائی اس کے برابر ہوتا ہے. دونوں سائڈوں کو ڈیلٹا سے ڈیوائڈ کیا, لمٹ لے لی, ڈیریویٹیو آ گیا. یہ ہمیں پتا ہے اس کے برابر ہوتا ہے. پرابلم کسی کو؟ اب یہ ڈی وائی بائی ڈی ایکس, ٹھیک ہے, ڈیریویٹیو میں اور اس میں ڈیلٹا وائی بائی ڈیلٹا ایکس میں کیا فرق ہے ان دونوں میں؟ یہ بیٹا جی ہمارے پاس ٹیبلس بنے ہوئے ہیں. ہم جو جو ٹائم کو چھوٹا کرتے جا رہے تھے ویلیوز 7 کے زیادہ سے زیادہ قریب ہوتی جا رہی تھی, لیکن پھر بھی کیا آ رہا تھا؟ جو ریشو تھی, جو ڈفرینس کی کا کوشن آ رہا تھا, وہ آپ کی ایگزیکٹ ویلیو سے تھوڑا سا زیادہ تھا. تھوڑا سا زیادہ تھا. یہ ریشو لے رہے ہیں ہم کوشن کی, لمٹ نہیں لے رہے اس. اگر ہم اس کی لمٹ ڈیٹا ایکس اپروچ ٹو زیرو کر دیں تو پھر یہ ایگزیکٹلی 7 آ جائے گا, جس کا ہم نے یہاں پہ یہ کہا تھا. اٹ ول بی The above table shows that average rate of change after 3 seconds approximately equal to 7 meter per second. But جو آپ کے پوائنٹس میں چیز آ رہی ہے وہ کیا اس سے تھوڑی سی کیا ہے زیادہ ہے. یہی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اصل میں آپ ریشو لے رہے ہیں, لمٹ نہیں, ریشو کی لمٹ لیں گے تو پھر تو ڈیریویٹو بن جائے گا نا. یہ جو دو ڈفرینسز کی کا کوشن ہے, ٹھیک ہے, اور آپ کا ڈیریویٹو جو ہے یہ ڈفر کرتے ہیں, ان میں فرق ہوتا ہے بائی اے ویری اسمال نمبر. بات سمجھ آئے؟ یہ زیادہ ہوتا ہے. ڈیلٹا وائی بائی ڈیلٹا ایکس مائنس ایف پرائم آف ایکس ول بی ایکول ٹو سم اسمال نمبر. سمجھے میری بات؟ یہ نہیں سمجھے. اب 7 - 7.001 جو ہے ان میں کوئی تو فرق ہوگا نا, کوئی تو چھوٹے سے پازیٹیو ریئل نمبر کا فرق. یہ وہ کہہ رہے ہیں ویئر ایپسیلون از ویری ویری اسمال. کلیئر ہوا؟ اب یہ ڈیلٹا ایکس یہاں پہ ڈیوائڈر میں دونوں سائڈوں سے ملٹی پلائی کروں تو یہ چیز بنے گی؟ نہیں بنے گی. اب یہ بھی ایپسیلون بھی ایک نمبر تھا, ڈیلٹا ایکس بھی ایک نمبر ہے. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو چیز یہ ہے فرسٹ ڈیریویٹیو ملٹی پلائی تھا ڈیلٹا ایکس بینگ مور امپورٹنٹ دین دس نمبر.
is called the differential of dependent variable y. It is denoted by dy or df. ये कह रहे हैं तो जो y का differential है उसको हम ऐसे denote करेंगे वो first derivative term delta x के बराबर होगा क्या dy बराबर होगा first derivative of the function. अब मुझे बात बताएं अगर मैंने differential ही x का लेना तो फिर किस चीज का derivative ले रहा हूँ x का ठीक है तो यहाँ पे differential किसका ले रहा हूँ x का तो यहाँ first of all इस x का derivative आएगा मानते ही नहीं मानते और साथ delta x को multiply होगा बात समझ आ रही नहीं आ रही अब मुझे बताएं x का derivative क्या होगा one तो यहाँ से क्या चीज deduce हुई कि आपके x का जो differential है और जो delta x है ये दोनों क्या होते हैं same होते हैं ये इन्होंने यहाँ पे definition हमें ये चीज दे दी और जो आपकी equation number two है अब वो क्या बन जाएगी ये वाली जो equation है हमारे पास हमने ये जो लिखी हुई है ये क्या बन जाएगी अगर dx और delta x दोनों बराबर है differential of x और delta x दोनों बराबर है तो this implies that dy जो है it will be equal to first derivative of the function time dx हम इसकी जगह पे इसको रिप्लेस कर देंगे क्योंकि हमने कहा कि delta x is equal to differential of x so therefore ये जो differential of y होगा वो इसके बराबर होगा ये यहाँ पे लिखा हुआ अब instead of dy we can write differential of x इसको हम यू भी लिख सकते हैं अब ये देखें जब हम dy लिखा करते हैं वहां पर हम ये भी डाल सकते हैं तो फिर ये जो d differential of function होगा किसके बराबर आ जाएगा first derivative of the function times dx where this is called this f prime of x being coefficient of differential is called differential coefficient अब क्योंकि ये differential का coefficient है so therefore हम इसको differential coefficient भी कहते हैं अब बच्चे फर्क क्या है delta y और differential of y में इन दोनों में फर्क क्या है समझ आया नहीं यार अब ये हम कैसे निकाल देते हैं ये बराबर था किसके change in the value of function for a change in the value of independent variable यही था ना delta y इसके बराबर और dy का ये differential of y है इन दोनों का हम देखते हैं कहता है tangent line is drawn to the graph ये graph है y equal to f of x इस graph के इस point p पे हमने एक tangent line draw की है clear हुआ नहीं हुआ समझ आ गया at the point p of p x comma f of x and mp ये m से p तक ये क्या है आपका ऑर्डिनेट है किसका पी का इस ऑर्डिनेट ऑफ पी एंड एम पी इक्वल टू अब ये देखें मुझे एक बात बताएं अगर इस पॉइंट पे आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू एक्स है तो जो वाई की जो आपकी वाई पे वैल्यू होगी वो एफ ऑफ एक्स के बराबर होगी ना एफ ऑफ एक्स क्या है द वैल्यू ऑफ फंक्शन एंड इट इज रिप्रेजेंटेड ऑन द वाई एक्सिस तो ये आपके वाई की वैल्यू है और इसी को हम ऑर्डिनेट कह रहे हैं कहते हैं लेट डेल्टा एक्स बी द बी वेरी स्मॉल नंबर देन याद रखना याद है अब मैंने डेल्टा एक्स का कर दिया इस एक्स में अगर मैं डेल्टा एक्स को ऐड कर दूं तो एक नया पॉइंट आ जाएगा एक्स एक्सिस के ऊपर और इसके ऊपर जो आपके फंक्शन की वैल्यू है वो क्या आ गई है एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स इस पॉइंट के ऊपर और ये उसका ऑर्डिनेट है ये लिखा हुआ है साथ यही कह रहे हैं वो डेल्टा एक्स भी स्मॉल नंबर देन द पॉइंट एन इज लोकेटेड एट एक्स प्लस डेल्टा एक्स ऑन द एक्स एक्सिस ठीक है लेट द वर्टिकल लाइन थ्रू एन कट द टेंजेंट लाइन अब हमने क्या किया था टेंजेंट लाइन ड्रॉ की थी थ्रू द पॉइंट बी तो ये जो वर्टिकल लाइन हम ड्रॉ कर रहे हैं कहां से एन से पैरेलल टू वाई एक्सिस ये टेंजेंट लाइन को कहां पे मीट कर रही है टी के ऊपर मीट कर रही है और ग्राफ को कहां पे मीट कर रही है क्यू पे मीट कर रही है तो बेटा जी अब ये एक बात माइंड में और रखना अगर हम यहाँ पी से इस लाइन एन क्यू के ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें क्या ड्रॉ करें परपेंडिकुलर ड्रॉ करें तो बेटा जी जरा गौर करना ये जो हाइट है यहाँ से यहाँ तक यहाँ से आर से टी तक इस हाइट को क्या कहते हैं दिस इज डी वाई ये यहाँ से यहाँ तक जो हाइट है दिस इज डी वाई अब पढ़ लेना इसको कहते हैं वर्टिकल लाइन थ्रू एंड कट द टेंजेंट लाइन एट टी एंड द ग्राफ ऑफ एफ एट क्यू द पॉइंट क्यू इज ये पॉइंट क्यू के कोऑर्डिनेट्स हैं उसका एक्स कोऑर्डिनेट ये और उसका वाई कोऑर्डिनेट ये है सो और भाई ये दिस इज डेल्टा एक्स है लिखने में गलती हुई है ये पी से लेके जो आर तक का डिस्टेंस है दिस इज डेल्टा एक्स और ये डी एक्स के बराबर है डिफरेंशियल ऑफ एक्स के बराबर पीछे हमने प्रूव भी किया एंड दिस इज पी आर ठीक है ये बुक के अंदर एरर्स हैं क्लियर हो गया दिस इज डी एक्स प्रॉब्लम किसी को अब डेल्टा वाई किसके बराबर है टोटल यहां से यहां तक की जो हाइट है सुन रहे नहीं सुन रहे टोटल क्या क्यू एन यहां से यहां तक क्या क्यू एन आवाज सुन रहे हो मेरी और यहां तक क्या स्मॉल वाई ये और इससे ऊपर क्या दिस इज डेल्टा वाई बात समझ ही नहीं आई यही वो कह रहे हैं कि डेल्टा वाई
जो कि इंक्रीमेंट इन द वैल्यू ऑफ फंक्शन है, जिसको हम लिखते हैं डेल्टा वाई इज इक्वल टू व्हाट, दिस इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा डेल्टा एक्स माइनस एफ ऑफ एक्स, लिखा था हमने पीछे ए बी इनिशियल मेथड में बार बार हमने इसको लिखा। तो ये बताया डेल्टा वाई आर क्यू के बराबर है, आर क्यू कहां से कहां तक है, यहां से यहां तक आर क्यू, और ये किसके बराबर है जी आर टी, यहां से यहां तक की आर प्लस टी क्यू इसके बराबर है। अब ये जो आर डी है ये क्या आर डी, जरा यहां देखें ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है या नहीं है, तो ये जो एंगल है जो आपका आपकी टेंजेंट लाइन विद पॉजिटिव एक्स एक्सिस बना रही है, मैंने बताया था अगर ये लाइन मैं इसके पैरेलल ड्रॉ करता हूं तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल करस्पोंडिंग एंगल, जो करस्पोंडिंग एंगल्स क्या होता है कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो आप अगर टेंजेंट लें यहां पे फाई का तो किसके बराबर आ जाएगा, ये इसका परपेंडिकुलर और ये इसकी बेस है, तो टी आर बाय पी आर के बराबर आ जाएगा। मुझे तो आर टी निकालना है तो पी आर यहाँ आगे क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो फ्रॉम हियर वी विल राइट आर टी इज इक्वल टू पी आर टेंजेंट ऑफ फाई। प्रॉब्लम किसी को ये वैल्यू यहां पुट कर दी। अब ये आर डी क्या है पी आर क्या, दिस इज डेल्टा एक्स, सर डेल्टा एक्स मल्टीप्लाई कर दिया और टी क्यू को वैसे रहने दिया, टी क्यू को इस हाइट को हमने वैसे रहने दिया और दिस इज व्हाट दिस इज डेल्टा वाई। अब मेरी एक बात जरा गौर से सुनो, दिमाग खोल के सुनो, हमने पीछे कल जो हमने काम किया था हमने उसमें प्रूफ किया था कि ये जो हमारा डेरिवेटिव होता है क्या डेरिवेटिव वो किसके बराबर होता है डेल्टा वाई के, टेंजेंट लाइन की स्लोप है ना एंड दिस इज इक्वल टू द डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन एट दिस पॉइंट, ये इसके बराबर होता है, कल हमने प्रूफ किया, नहीं तो मैं पीछे दिखा सकता हूं आपको। ये याद आया कल हम ये लिखते आ रहे थे पी पी आर क्यू डिवाइडेड बाय पी आर, आर क्यू डिवाइडेड बाय पी आर, ये किसके बराबर है टेंजेंट आप, मैंने कहा था लिमिटेड वैल्यू इसके बराबर आएगा, दिस इज व्हाट ये इसके बराबर आ जाएगा, और सुन रहे हो टेंजेंट ऑफ दिस एंगल एंड ये जब हम इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करेंगे तो ये वाला एंगल जो पहले कहा था एक्स एस क्यू था, अब एक्स टी किसके बराबर आ जाएगा क्यू P के बराबर आ जाएगा, ये वाला एंगल, ये टेंजेंट लाइन एंगल बना रही है किसके साथ पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ, तो जब आप डेरिवेटिव लेते हैं तो ये इसके बराबर आता है। टेंजेंट लाइन जो एंगल विद द पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर आती है उसका टेंजेंट ले ले वो, और जो डेरिवेटिव की वैल्यू होगी उस पॉइंट के ऊपर दोनों क्या होंगे सेम होंगे, ये हमने कल भी पढ़ा था जिस दिन, ठीक है बात समझ आ गई। डेरिवेटिव किसके बराबर होता है टेंजेंट ऑफ फंक्शन कैलकुलेट कर ले दोनों की वैल्यू क्या होगी सेम होगी हर पॉइंट पे, क्लियर होगा ये कल हमने किया था। सो देयरफॉर वी आर रिप्लेसिंग दिस हमने क्या कर दिया इसको रिप्लेस कर दिया किसके साथ डेरिवेटिव के साथ, और ये वो नंबर है जिसको हमने क्या कहा था एप्सिलॉन का नाम दिया था, ये बहुत छोटा याद है ये बहुत छोटा नंबर होगा। अब कैसे छोटा नंबर होगा, अब इसको हमने किसका नाम दिया था डिफरेंशियल ऑफ वाई का नाम दिया था डी वाई का नाम दिया था अभी पीछे देखा ना, अभी हमने लिखा था कि डी वाई इज इक्वल टू फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ एक्स टाइम्स डी एक्स, याद आया ये वो डी क्यू एप्सिलॉन है आपका, और ये कहां पे है ये है ये वाला नंबर ऊपर वाला ये। अगर आप और से सुने where this phi is the angle which the tangent PT makes with the positive direction of x-axis, clear हो गया? तो हमने values यहाँ पे replace कर दी, और we see that delta y is the rise, अब जरा गौर से सुनना, ये अब आपको बता रहे हैं कि delta y का is the rise of function, किसका? function का, ये function की value में increment आ रहा है, पहले function की value क्या थी f of x थी, increment, ठीक है, और जब हमने क्या किया x के अंदर डेल्टा x का इंक्रीमेंट लाया तो फंक्शन की वैल्यू क्या होगी f ऑफ x प्लस डेल्टा x, तो इंक्रीमेंट कितने का है डेल्टा y का इंक्रीमेंट आया इन द वैल्यू ऑफ फंक्शन, ये डेल्टा y असल में इंक्रीमेंट इन द वैल्यू ऑफ फंक्शन है, फॉर द डेल्टा x इंक्रीमेंट इन द वैल्यू ऑफ इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ये कहा जा रहा है कि डेल्टा y असल में इज द राइज ऑफ फंक्शन फॉर चेंज डेल्टा x इन x एट x वेयर dy इज द राइज ऑफ द टेंजेंट लाइन, ये किसका राइज है ये किसका राइज है टेंजेंट का, कि टेंजेंट लाइन कितना ऊपर जाएगी अगर हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल के अंदर डेल्टा एक्स का इंक्रीमेंट ले आए, तो टेंजेंट लाइन किसके बराबर ऊपर जाएगी डी वाई के बराबर ऊपर जाएगी, समझ आ गया
डेल्टा y किसका इंक्रीमेंट है, डेल्टा y इज द इंक्रीमेंट ऑफ फंक्शन फॉर डेल्टा x, फॉर इंक्रीमेंट इन इंडिपेंडेंट वेरिएबल बाय डेल्टा x. बट dy डिफरेंशियल ऑफ y इज द राइज ऑफ द टेंजेंट लाइन एट p करस्पोंडिंग टू सेम चेंज डेल्टा x इन x. The importance of that differential is obvious from figure number 3.1 as delta x approaches to 0. Ab zara gaur se suna, jab hamara delta x kiski taraf jayega, 0 ko approach karega, matlab jo distance between m aur n hai wo kam hota jayega, hum isko kareeb move karte jayenge, isko iske to delta x automatically chota hota jayega, nahi hota jayega. To jo q hai, gaur se suna, q bhi kitna aata jayega, p ke kareeb aata. Ek point aayega, is point ke upar aap mujhe bataen, इस पॉइंट के ऊपर आप मुझे बताएं कि जो याद रखना, जो हाइट आपकी डेल्टा वाई की है वही हाइट आपकी डेल्टा एक्स की. नहीं बात समझ आ रही, नहीं आ रही. इस पॉइंट के ऊपर आपके फंक्शन का राइज और आपके टेंजेंट लाइन का राइज दोनों क्या सेम है. यही वो कह रहे हैं कि फॉर वेरी वेरी स्मॉल डेल्टा एक्स, एज डेल्टा एक्स अप्रोचेस टू जीरो, जो राइज इन द वैल्यू ऑफ टेंजेंट लाइन होगा और जो राइज इन द वैल्यू ऑफ फंक्शन होगा, दे विल बी अप्रोक्सीमेटली इक्वल. समझ आ गया. तो यह किसके बराबर था, किसके बराबर था, फर्स्ट डेरिवेटिव टाइम डीएक्स. तो ये दोनों एक दूसरे के बराबर आ गए. डी वाई इसके बराबर था, हमने कहा इसका मतलब ये हुआ कि जो डेल्टा वाई वो भी इसके बराबर आ गया. ठीक है जी, ये तो हमें पता है, ये तो हम एक्सप्रेशन बार बार यूज कर चुके हैं. तो एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स बराबर होता है किसके, एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा वाई इसके बराबर होता है. अब चूंकि हमें पता है कि जो ये जो डेल्टा वाई है किसके बराबर है, डी वाई के बराबर, हमने वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी. अब मेरी एक बात और से सुनना, ये हमने यूज करनी है आगे. ये जो एक्सप्रेशन नंबर 6 है ना, ये हम यूज करेंगे डिफरेंट सॉर्ट ऑफ वैल्यूज को कैलकुलेट करने के लिए. ये भी एक फंक्शन हमारे पास है, ये फार्मूला हम सारे यूज करने हैं. डेल्टा वाई फाइंड करो, डिफरेंशियल ऑफ वाई फाइंड करो. सुनो नहीं सुने, कैसे करोगे? इसका फार्मूला आपको पता क्या होता है? यस, इसका फार्मूला ये है, फर्स्ट डेरिवेटिव निकालो इस फंक्शन का, इसके अंदर वैल्यू पुट करो, ये आपको डेल्टा एक्स दे दी है और ये एक्स दे दिए. सुन रहे हो नहीं सुन रहे? अच्छा समझ आई है. अब करना क्या है, अब मैं जरा सारा कुछ आपको लिख के देता हूँ, सीधी वैल्यू पुट कर दो. अब फिर ये देखो यहाँ पे इन्होंने क्या गलती किया, मेरा बेटा बताएगा मुझे. डेल्टा वाई अंदर डेल्टा एक्स लिख लो. यहाँ पे क्या डेल्टा चौधरी साहब, डेल्टा वाई है. ठीक है, इधर आ जाओ जी. फंक्शन क्या दे दिया हमें, एक्स क्यू. एग्जाम्पल नंबर वन. फंक्शन क्या पुत्र है, मैं ये कैलकुलेशन करने लगा अभी किसकी, डेल्टा वाई की. ठीक है, डेल्टा वाई किसके बराबर होता है, मान जल्दी से था मुझे, एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एफ ऑफ एक्स. अच्छा जल्दी बता दो मान, फंक्शन कहाँ पे है ये ना, तो फर्स्ट चैप्टर याद है, रिप्लेस करना यहाँ पे. मैंने पहले कहा था फर्स्ट चैप्टर याद रखना, तो जहाँ पे एक्स आ रहा वहाँ पे क्या पुट कर दे, एक्स प्लस डेल्टा एक्स पुट कर ना फंक्शन में, ऊपर स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स का स्क्वायर फंक्शन में जाते खुद आ जाएगा. क्लियर है, इसका फार्मूला खोल दे क्या आ जाएगा, एक्स का स्क्वायर प्लस डेल्टा एक्स का स्क्वायर प्लस टू टाइम्स डेल्टा एक्स टाइम्स डेल्टा एक्स आ जाएगा. ठीक है, ब्रैकेट के अंदर माइनस एक्स का स्क्वायर आ गया, ये क्या डेल्टा वाई, डेल्टा वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस डेल्टा एक्स होल स्क्वायर प्लस टू एक्स डेल्टा एक्स माइनस यहाँ पे एक्स स्क्वायर है. ये रे बेटा ये से गया काट, डेल्टा एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स डेल्टा एक्स आ गया जी, ये आ गया हमारे पास क्या डेल्टा वाई. अब मुझे एक बात बताओ, बिकॉज हमें पता कि डेल्टा एक्स किसके बराबर है, डी एक्स के बराबर आई नहीं, तो कैन आई राइट इट लाइक दिस, डेल्टा वाई इज इक्वल टू डी एक्स का स्क्वायर, ठीक है, प्लस टू एक्स टाइम्स डी एक्स. अब मुझे ये बताओ डी एक्स की क्या वैल्यू दी हुई है हमारी, 0.01. और x की क्या वैल्यू है, 1. x 2 नहीं है, 2. ये वैल्यूज पुट कर दो आपका रिजल्ट आ गया बस. सो डेल्टा y इज इक्वल टू व्हाट, 0.01 होल स्क्वायर प्लस 2 टाइम्स 0.01. लो बेटा जी, जो रिजल्ट आएगा उसे लिख लेना यहाँ. अब क्या निकालना, बिकॉज हमें पता है कि डिफरेंशियल ऑफ y किसके बराबर होगा, डेरिवेटिव ऑफ x टाइम्स dx. क्लियर हो गया. अब मुझे ये बता फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन किसके बराबर है, बिकॉज फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन इज 2x, सो इंसर्ट द वैल्यू हियर 2x, साथ के आ गया dy आ गया आपके पास. चेक कर लें इसका आंसर, ये हमारा डेरिवेटिव और चीज है, डिफरेंशियल और चीज है. इट इज द चेंज इन द वैल्यू ऑफ y, इट इज नॉट द डेरिवेटिव, इट इज द चेंज, इट इज द इंक्रीमेंट इन द वैल्यू ऑफ द
टेंजेंट लाइन, ये टेंजेंट लाइन की वैल्यू के अंदर क्या इंक्रीमेंट आ रहा है कि टेंजेंट लाइन जो है उसकी हाइट में कितना चेंज आएगा। अगर ये पीछे डेल्टा बाय था, दिस इज द चेंज इन द हाइट ऑफ द फंक्शन, कि फंक्शन के ग्राफ में कितना इंक्रीमेंट आएगा। टेंजेंट लाइन असल में ग्राफ तो नहीं है ना, फंक्शन का ग्राफ और चीज है, टेंजेंट लाइन और चीज है, लेकिन वी आर कैलकुलेटिंग द इंक्रीमेंट इन द वैल्यू ऑफ टेंजेंट लाइन फॉर द इंक्रीमेंट। समझ आया, ये बात हो रही है। अब यहां तक किसी को प्रॉब्लम है? अब बेटा हमने डेरिवेटिव फाइंड करना यूजिंग द डिफरेंशियल्स, डिफरेंशियल्स यूज करके ये फाइंड करना है, क्लियर हुआ? अब देख इधर भी डी ले लिया, इधर भी डी ले लिया, और इसके ऊपर ये रूल है, डिफरेंशियल्स अप्लाई होते हैं, ये लीनियर ऑपरेटर्स हैं, ठीक है? दो फंक्शंस के सम का डिफरेंशियल इन दोनों के डिफरेंशियल्स के सम के बराबर, या उनके डिफरेंस का डिफरेंशियल दोनों के डिफरेंस के बराबर, उनके डिफरेंशियल्स के डिफरेंस के बराबर होता है, माइनस एस, क्लियर? सो लिखवा दे जरा मुझे, y over x माइनस ln ऑफ x इज इक्वल टू ln ऑफ c, ln ऑफ c दोनों साइडों पर डिफरेंशियल ले लें, टेकिंग डिफरेंशियल ऑन बोथ साइड्स। सुन रहे बेटा, कांस्टेंट का डिफरेंशियल भी क्या होता है, जैसे डेरिवेटिव जीरो होता है, कांस्टेंट का डिफरेंशियल भी जीरो होता है। अब बेटा अभी एक रूल याद रखें डिफरेंशियल का, दो फंक्शंस का सम हो या डिफरेंस, जब आप उसके ऊपर डिफरेंशियल अप्लाई करते हैं तो ये इन दोनों के बराबर ही होता है, डिफरेंशियल के सम या डिफरेंस के बराबर होता है। तो अप्लाई करें, इसका मतलब ये इस पे जाके अप्लाई होगा, इस पे जाके अप्लाई होगा, इधर क्या आ जाएगा, एस माइनस डिफरेंशियल ऑफ ln कांस्टेंट एक्स इज इक्वल टू जीरो। अब बेटा मुझे ये बताएं, जो ln का डेरिवेटिव, जो नेचुरल लॉग का डेरिवेटिव होता है, वो किसके बराबर होता है, 1 डिवाइडेड बाय x आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा हमारे पास यहाँ। अब एक बार मैं बताऊँगा आपको, क्या मैं इसको यूँ लिख सकता हूँ, y मल्टीप्लाई 1 बाय x माइनस 1 डिवाइडेड बाय x, क्या आ गया इसका डेरिवेटिव लिखा और साथ इसका डिफरेंशियल भी मल्टीप्लाई होगा, जीरो हो गया। ln ऑफ x का डेरिवेटिव 1 डिवाइडेड बाय x होता है, साथ उसका डिफरेंशियल भी मल्टीप्लाई आता है, जो कि हम पीछे नहीं कर रहे थे, अब हम करेंगे, दिस विल बी इक्वल टू जीरो। प्रॉब्लम किसी को? अब डिफरेंशियल याद रखना, प्रोडक्ट लॉ के कहता है कि दो फंक्शंस का प्रोडक्ट हो आपके पास, तो क्या करना है, फर्स्ट फंक्शन वैसे ही, दूसरे का डिफरेंशियल प्लस दूसरा वैसे ही पहले का डिफरेंशियल, प्रोडक्ट लॉ बताए ना, तो लगा दो इसके ऊपर, क्या आ जाएगा, डी बाय 1 बाय x आ जाएगा साथ, प्रोडक्ट लॉ, प्रोडक्ट लॉ लगा रहे हैं, प्लस क्या आ जाएगा, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, डेरिवेटिव अभी हमने देखा वाई वैसे साथ आ जाएगा, और इसका जब आप डेरिवेटिव लेंगे, डिफरेंशियल लेना, डिफरेंशियल इसका तो किसके बराबर होगा, पहले इसका डेरिवेटिव बताओ क्या होगा, 1 सर माइनस 1 डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर, रेसिप्रोकल रूल यूज कर रहा हूँ, जो कि मैंने आपको पढ़ाया था प्रीवियस चैप्टर में, क्या था रेसिप्रोकल रूल, जब आप किसी भी फंक्शन के रेसिप्रोकल का डेरिवेटिव कैलकुलेट करेंगे तो किसके बराबर होगा। किसी भी फंक्शन का जब आपने डिफरेंशियल कैलकुलेट करना है तब उसके डेरिवेटिव टाइम डिफरेंशियल ऑफ x के बराबर होगा, तो ये मैं साथ डेरिवेटिव भी मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, साथ x का डिफरेंशियल मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, मेरी बात नहीं समझे, ये जो मैंने यहाँ पे लिखा ना डिफरेंशियल ऑफ ln ऑफ x, ये किसके बराबर है, ये बराबर होगा ln ऑफ x के डेरिवेटिव साथ dx के, इसका डेरिवेटिव 1 / x आ गया साथ डिफरेंशियल ऑफ x, मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, फार्मूला यूज कर रहा हूं मैं, सिमिलरली यहां पे dy वैसे रह जाएगा, अब मैंने इसका डेरिवेटिव, मेरी बात रहा से सुने, क्या करना है, मैंने डिफरेंशियल ऑफ 1 / x निकालना, तो पहले इसका डेरिवेटिव लिखूंगा, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, -1 फिर बता -x -2 क्या आएगा इसका डेरिवेटिव, रेसिप्रोकल रूल क्या कहता है, पहले बात तो चलो मैं तुम्हें रेसिप्रोकल रूल बताता हूं, d by dx of 1 divided by g, g का स्क्वायर आ जाएगा और ऊपर क्या आएगा, नेगेटिव ऑफ द डेरिवेटिव ऑफ g, याद है नहीं है, ये हमने यूज किया था, वही है ना, इसको ऊपर ले जाएं, g के इनवर्स आ जाएगा, -1 साथ आके मल्टीप्लाई यूज कर, पावर रूल लगा दो, चलो ऐसे कर लो, ठीक है, समझ तो आ गया ना, गुड यार, तो साथ इसका क्या होगा, डिफरेंशियल मल्टीप्लाई होगा, इसका भी डिफरेंशियल मल्टीप्लाई, इसका डेरिवेटिव के साथ डिफरेंशियल को मल्टीप्लाई कर दिया, आगे क्या जी, -1 / x dx is equal to 0, यहाँ तक किसी का मसला हो, यहाँ तक किसी को कोई मसला हो तो पूछो मेरे से, ठीक है, अब जरा ब्रैकेट को खोल दो,
ब्रैकेट को खोल दो, वन डिवाइडेड बाय एक्स डी वाई, ये माइनस बाहर आ जाएगा, माइनस वाई ओवर डिवाइडेड बाय एक्स का स्क्वायर डी एक्स माइनस वन डिवाइडेड बाय एक्स डी एक्स इज इक्वल टू जीरो। जो डी एक्स वाले उनको एक साइड पे कर लो, जो डी वाई वाले उनको एक, जिनके साथ डिफरेंशियल ऑफ वाई है उनको एक साइड पे कर लो, तो वन डिवाइडेड बाय एक्स डिफरेंशियल ऑफ वाई इज इक्वल टू वाई ओवर एक्स स्क्वायर डिफरेंशियल ऑफ एक्स प्लस वन ओवर एक्स डिफरेंशियल ऑफ एक्स। दोनों से डिफरेंशियल ऑफ एक्स कॉमन ले सकते हो, नहीं ले सकते, क्लियर है? वन बाय एक्स भी ले सकते हो। हाँ से वन बाय तो यार, तो इसको बाहर कॉमन ले तो देख अंदर क्या होता है, अंदर देख कैसा दिन चढ़ता है, तो देख क्या आ जाएगा, वन डिवाइडेड बाय एक्स डिफरेंशियल ऑफ वाई विल बी इक्वल टू क्या आ जाएगा, वाई डिवाइडेड बाय एक्स का स्क्वायर आ जाएगा प्लस वन डिवाइडेड बाय एक्स आ जाएगा, बाहर डिफरेंशियल ऑफ एक्स आ जाएगा। क्लियर होगा? समझ आया या नहीं आया? एलसीएम ले लेना। अब आपने करना क्या है? एलसीएम एलसीएम ले लेना, ले लो एलसीएम, एक्स का स्क्वायर आ गया बेटा, इसको रहने दे भी फिलहाल इधर ही, वाई प्लस डी वाई बाय, ठीक है, क्या आएगा, वाई का स्क्वायर प्लस एक्स एक्स स्क्वायर को आएगा, एक्स कट नहीं जाएगा, ठीक है। अब एक्स को इधर ला के देना, मल्टीप्लाई कर लो तो डी वाई किसके बराबर आ जाएगा, एक्स मल्टीप्लाई वाई एक्स प्लस वाई डिवाइडेड बाई एक्स का स्क्वायर डी एक्स आ जाएगा, एक एक्स क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, सो डी वाई विल बी इक्वल टू एक्स प्लस वाई डिवाइडेड बाई एक्स एक्स लगला। अब बेटा इसको उधर ले जाओ, वजह मैं आपको बताता हूँ, मेरी बात और से सुनना, क्योंकि हमें पता है कि जो डिफरेंशियल होता है, कौन कौन डिफरेंशियल डी वाई, ये बराबर होता है फर्स्ट डेरिवेटिव मल्टीप्लाई डी एक्स। अब जरा इससे कंपेयर करो, इसको इससे कंपेयर करो, तो जो ये क्या होता है आपका, ये डी वाई बाय डी एक्स होता है, डी एफ बाई डी एक्स होता है, सुन रहे हो नहीं सुन रहे? तो इसका मतलब जब हम इसे कंपेयर करेंगे तो हमारा डेरिवेटिव किसके बराबर आ जाएगा, इसके बराबर नहीं आएगा, मतलब डी वाई बाय डी एक्स is equal to what, x plus y divided by x, this is the result, enjoy the result. Shabash, baat samajh aa gayi mujhe? Yeah, x plus y divided by x is equal to this, comparison se iske barabar ye aayega, humne yahi likh diya. Ab simple application of differentials, iske applications aa gayi hai, kaam khatam ho gaya aapka. इसको अप्लाई करता है, यूज ऑफ डिफरेंशियल्स फॉर अप्रोक्सीमेशन इज एक्सप्लेन इन द, यहाँ से बेटा आपका ना असल में एक सब्जेक्ट है जो आपको, अगर आपने पढ़ा भी तो आपको इंजीनियरिंग में पढ़ाएंगे, उसे कहते हैं न्यूमेरिकल एनालिसिस, तो वो आप फिर इसे पढ़ाएंगे न्यूमेरिकल एनालिसिस, उसमें फिर आपका न्यूटन मैथड होगा, आपका बाइसेक्शन मैथड होगा, बड़ी चीज़ें आपको पढ़ाएंगे उसके अंदर, तो अल्लाह ताला आपको पढ़ने की तौफीक दे। यूज डिफरेंशियल्स टू अप्रोक्सीमेट दिस स्क्वायर रूट 17 को बेटा आपने अप्रोक्सीमेट करना है, समझ आ गया? मुझे अब ये बताएं आपका कौन सा फंक्शन है जिसको अप्रोक्सीमेट करने के लिए हम लोग यूज कर सकते हैं, कौन सा फंक्शन है जिसको हम इसको अप्रोक्सीमेट करने के लिए यूज कर सकते हैं? पावर फंक्शन? नहीं, स्क्वायर रूट फंक्शन, नजर आ रहा? हमने फंक्शन ये लिया पहले, अप्रोक्सीमेट हमने इसको करना, समझ आ नहीं है, ये फंक्शन हमने ले लिया, इसी के जरिए से इसको अप्रोक्सीमेट करेंगे स्क्वायर रूट फंक्शन के जरिए से। एग्जाम्पल नंबर क्या जी? 3। इसको हमने अप्रोक्सीमेट करना है, ठीक है, यूजिंग द डिफरेंशियल्स। हम कहते हैं सॉल्यूशन में लेट एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ एक्स ले लिया हमने, ठीक है। अब मुझे ये बताएं एक्स प्लस डेल्टा एक्स इसके बराबर आ जाएगा जी, यही चीज़ हमने यहाँ पर की है, दोनों को निकाल लें। अब बेटा एक चीज़ आपने यहाँ पर डिसाइड करनी है, मुझे ये बताएं कि 17 के करीब तरीन जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, 16 है, यही कहा परफेक्ट स्क्वायर रूट, ठीक है, नियरेस्ट टू 17 इज 16, सो वी टेक एक्स इज इक्वल टू 16 और जो बाकी बच जाएगा उसको हम डी एक्स के बराबर ले लेंगे। अब आज समझियो तो खुद करेंगे ना, ठीक है, जिसके करीब तरीन परफेक्ट स्क्वायर होगा उसको हम लोग एक्स के बराबर और दूसरे को डेल्टा एक्स के बराबर, बात समझ आई, एक को एक्स दूसरे को डेल्टा एक्स, प्रॉब्लम किसी का, तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या कैलकुलेट करेंगे, एफ ऑफ एक्स कैलकुलेट करेंगे, ये वो कितना आ गया, 4 आ जाएगा, ये भी हमने कहीं पे पढ़ा, सो बेटा जी अब हम क्या कहेंगे, द परफेक्ट स्क्वायर
नंबर नियरेस्ट टू 17 इज 16. सो टेक x equals to 16 and delta x equal to 1. क्लियर हो गया. अब मुझे असल में ये वाला फार्मूला यूज करना था, f of x is equal to square root of x plus delta x. So, अब मेरी बात अलग और से सुन लो. बिकॉज मुझे पता है कि f of x plus delta x अप्रोक्सीमेटली, मैंने अप्रोक्सीमेट करना है ना, ये बराबर होता है किसके, f of x plus f of delta x प्लस होता नहीं होता, ये y था, ये बड़ा हुआ कोई नहीं बड़ा हुआ, और अभी हमने इसकी क्या वैल्यू निकाल ली, ये किसके अप्रोक्सीमेटली अगर हम बात करें तो फिर ये किसके बराबर था, एफ ऑफ एक्स प्लस व्हाट, ये हमने कहा था अप्रोक्सीमेटली किसके बराबर है, फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ एक्स पे ये फर्स्ट. क्लियर हुआ यहाँ तक का मसला. अब मुझे बता मुझे कौन कौन सी चीज़ें चाहिए, मुझे एफ ऑफ एक्स कैलकुलेट करना, मुझे एफ ऑफ 16 कैलकुलेट करना है, और मुझे फर्स्ट डेरिवेटिव कैलकुलेट करना किसका, स्क्वायर रूट फंक्शन का. अब बातें सुनते जा रही नहीं सुनते जा रहे, तो अब मेरा पहला काम क्या, मैंने एफ ऑफ एक्स निकालना है, दैट इज एक्स, दैट इज मेरा काम क्या, मैंने पुट एक्स इज इक्वल टू 16 करना है इन एफ ऑफ एक्स. सो क्या आ जाएगा, एफ ऑफ 16 मेरे पास क्या आ जाएगा, स्क्वायर रूट ऑफ 16 दैट इज प्लस माइनस 4 नहीं है बेटा, 4 लेंगे, पॉजिटिव लेंगे यहाँ पे, क्योंकि स्क्वायर रूट फंक्शन जो हमने पॉजिटिव लिया. प्रॉब्लम किसी को, प्रॉब्लम क्लियर हो गया. दूसरा काम क्या करना, हमें डेरिवेटिव लेना, क्या लेना, डेरिवेटिव लेना, क्या क्या डेरिवेटिव इसका, इसका 0 किसका, इस फंक्शन का, f prime of x will be equal to 1 divided by 2 times square root of x. साथ क्या आएगा? dx. अभी नहीं dx, dx यहाँ पे है. डेरिवेटिव यही है ना? समझ आ गया? अब आप लिखिए जरा यहाँ पे. Because we know that f of x plus delta x is approximately equal to f of x plus derivative of x times dx. Putting values बस. 4 मुझे बताइए ये किसके बराबर था, स्क्वायर रूट ऑफ x प्लस डेल्टा x के बराबर नहीं था ये, ये किसके बराबर, 4 स्क्वायर रूट ऑफ x के बराबर नहीं, ये किसके बराबर है, 1 डिवाइडेड बाय 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ x के बराबर नहीं है, यहां पर d ऑफ x आ गया, सादा सी बात है, सीधा आप कह दे पुट असलन x कितना, 4 6 dx कितना, 1 पुट कर दे, 16 प्लस 1 इज इक्वल टू 16 का स्क्वायर रूट प्लस ये इसका, यहाँ लिख दीजिएगा बिकॉज एफ ऑफ प्राइम ऑफ एक्स, द फर्स्ट डेरिवेटिव इज 1 डिवाइडेड बाय 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ एक्स, क्या वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे, 1 बाय 2 स्क्वायर रूट एक्स, 1 बाय 1 1 16 आ जाएगा ना अंदर, x की वैल्यू और यहाँ 1 आ जाएगा बेटा साथ, तो ये कितना आ गया, 4 प्लस 1 डिवाइडेड बाय 8, ठीक है ऐड कर लेना आपका रिजल्ट आ जाएगा, दिस इज स्क्वायर रूट 8, दिस इज अप्रोक्सीमेटली, ठीक है. सो वी हैव व्हाट, 32 बाय 0.25 ये अप्रोक्सीमेटली. अच्छा जी अब आगे देखिए, आपने ये निकालना है तो इसको किससे, किस फंक्शन से अप्रोक्सीमेट कर सकते हो, इस फंक्शन से, इसके लिए भी वही काम करना, क्या करना आपने, 8.5 एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स निकालना आपने, सुन रहे नहीं सुन रहे, फिर आपने क्या करना है, एफ ऑफ एक्स निकालना और फिर क्या करना है, डेरिवेटिव के साथ डी एक्स को मल्टीप्लाई करना, और 8.6 का निकालना ना, तो ये असल में आपका डेल्टा एक्स जो होगा वो किसके बराबर होगा, 0.6 के, और जो क्यूब है, नहीं समझे मेरी बात, नियरेस्ट परफेक्ट क्यूब नंबर जो 8.6 के करीब होगा वो 8 होगा, समझ आया नहीं है, तो मैंने फर्स्ट डेरिवेटिव भी 8 पे कैलकुलेट कर लिया हुआ है, और सुन रहे हो फंक्शन की वैल्यू भी 8 पे कैलकुलेट कर ली हुई है, डी वाई कैलकुलेट कर लिया, फिर ये पुट देखा इसके अंदर वैल्यूज पुट कर दिया, सिंपल सी बात यह है लाला जी, आपने ये चीज यूज करनी है, एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स इज इक्वल टू व्हाट जी, एफ ऑफ एक्स अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस प्लस फर्स्ट डेरिवेटिव डी ऑफ एक्स, अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्यूब रूट ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स डी एक्स,
डी एक्स डेल्टा एक्स एक ही बात है, प्रूफ किया हमने पीछे. इधर क्या आ जाएगा, क्यूब रूट ऑफ एक्स प्लस कैस 1 बाई 3 आ जाएगा, 7 एक्स की पावर 1 बाई 3 से हम 1 माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, 1 डिवाइडेड बाई 3 एक्स की पावर 3 2 3 2 3 2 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
बताए ना, तो यही भी कर रहे हैं वाई प्लस डेल्टा डेल्टा वाई, दिस इज एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स निकाल रहे हैं यार, जो कि साइन ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स के बराबर होगा। अब हमें पता है किसके बराबर है, एक्स प्लस डेल्टा एक्स या अप्रोक्सीमेटली बराबर है किसके, एफ ऑफ एक्स प्लस फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन डी एक्स, शॉर्ट डी एक्स आ जाएगा। यहाँ फंक्शन में जाते हो तो साइन एक्स पुट करो, आप एक्स को 45 ले लो, डेल्टा एक्स को 1 डिग्री ले लो, यही करेंगे यहाँ पे। देखें एक्स को 45 ले लिया और डी एक्स को 1 डिग्री ले लिया, और इन दोनों को किस में चेंज कर दिए, रेडियन में, रेडियंस में। सुन रहे नहीं सुन रहे, इसका डेरिवेटिव ये होता है, पहले डी वाई फाइंड कर रहे हैं, ये क्या है फर्स्ट डेरिवेटिव और साथ डी एक्स, दिस इज डी वाई, वैल्यूज पुट कर दें आखिर पे, देखें वही काम कर रहे हैं, वैल्यूज पुट कर दी है बस इसके अंदर, साइन ऑफ 45 डिग्री है और डी वाई की वैल्यू उन्होंने पहले फाइंड की हुई थी, यहाँ पे इंसर्ट कर दी बस, ठीक है जी। अब उन्होंने कहा कि यार द साइड ऑफ द क्यूब इज मेजर्ड टू बी 20 सेंटीमीटर, हमने एक क्यूब, क्यूब क्या होता है बेटा, एक थ्री डायमेंशनल बॉक्स होता है जिसकी लेंथ विड्थ और हाइट तीनों क्या होती हैं, सेम होती है, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, तो इसका जो वॉल्यूम होता है वो एक्स क्यूब के बराबर होता है, क्लियर हो गया। वो कहता है हमने उसकी एक साइड की जो लेंथ निकाली वो 20 सेंटीमीटर है, और उसके अंदर जो एरर है मैक्सिमम जो एरर आ सकता है मेजरमेंट के अंदर वो 0.12 सेंटीमीटर का, ठीक है, इन इन इट्स मेजरमेंट्स। तो इसका मतलब डी एक्स कितना आ गया, ये हमारा डी एक्स होगा, एरर आ रहा है ना ऊपर नीचे इन द मेजरमेंट, फाइंड द मैक्सिमम एरर इन द कैलकुलेटेड वॉल्यूम, कैलकुलेटेड वॉल्यूम ऑफ द क्यूब, आपने डी वी कैलकुलेट करना, क्या कैलकुलेट करना, अब इसका मतलब ये किसके बराबर होगा, वी का डेरिवेटिव साथ उसका समझ आ नहीं आ, यहाँ पे क्या आ जाएगा उसका डेरिवेटिव और साथ उसका डिफरेंशियल विद रिस्पेक्ट, क्योंकि एक्स पे डिपेंड करेगा ना ये, हमने ये फाइंड करना है। तो लेट एक्स बी द साइड एंड बी बी द वॉल्यूम, ये वॉल्यूम इसके बराबर आ गया, हमने ये निकाल लिया क्या इसका डिफरेंशियल, डिफरेंशियल निकाल लिया वॉल्यूम का, डेरिवेटिव ले लिया एक्स का, डिफरेंशियल ही है ना इसका, ये वॉल्यूम था एक्स क्यूब आपका फंक्शन था, फंक्शन तो ये था ना एक्स क्यूब, हमने फंक्शन के डेरिवेटिव लिखा साथ डिफरेंशियल ऑफ एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया उसको, तो फार्मूला तो हम यूज कर रहे हैं डिफरेंशियल का सही करके। अब एक्स 20 है और हमारा डी एक्स जो है वो कितना 0.12 है, वैल्यूज पुट करी करने के बाद 144 सेंटीमीटर क्यूब आपका, यही ये एरर होगा इन द वॉल्यूम, तो द एरर दैट इज 144 क्यूबिक सेंटीमीटर इन द वॉल्यूम कैलकुलेशन ऑफ ए क्यूब इज आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव, या जितना ज्यादा होगा इतना कम होगा, क्या करना जी, डेल्टा बाई डी वाई पहली सिंपल की थी फाइंड करनी है, आपको ये एक्स दे दिए ये डी एक्स, सुन रहे नहीं सुन रहे, डी एक्स क्या आएगा इसमें से, इसको माइनस कर 0.2 इसमें से कर लोगे ना सारा कुछ ये ले, फिर उसके बाद डी वाई बाई डी एक्स निकालना है, इससे डी एक्स बाई डी वाई निकालना है, वो भी निकाल सकते हैं आप लोग, रेसिप्रोकल ले लेना उसका, डिफरेंशियल टू अप्रोक्सीमेट, इसको अप्रोक्सीमेट करने के लिए यूज करना है, आगे देखें फाइंड द अप्रोक्सीमेट इंक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ द क्यूब, जैसे अभी हमने लास्ट एग्जाम्पल की है 3.2 इंटीग्रेशन एज एंटी डेरिवेटिव और इनवर्स ऑफ डेरिवेटिव, यहाँ तक तो बेटा हमने डिफरेंशियल्स को डिस्कस किया, नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हम लोग बात करेंगे किसकी, इसके एंटी डेरिवेटिव इंटीग्रेशन की बात करेंगे, अल्लाह हाफिज़।